डमरो अरुणाचल प्रदेश का एक छोटा सा विलेज है। ये विलेज फेमस तवांग डिस्ट्रिक्ट के पास लोकेटेड है और ये ऑफबीट ट्रैवलर्स और नेचर लवर्स के लिए परफेक्ट डेस्टिनेशन है। डमरो की खासियत यह है कि यहाँ का एनवायरनमेंट बिल्कुल अनटच्ड और पीसफुल है। यहाँ के लश ग्रीन फॉरेस्ट्स, ब्यूटीफुल रिवर्स और ट्रेडिशनल वुडन हाउसेस आपको एक ऑथेंटिक रूरल एक्सपीरियंस देंगे। डमरो से तवांग की स्टनिंग व्यूज और नियर बाय मोनेस्ट्रीज भी एक्सप्लोर की जा सकती है, जो इस जगह को एक हिडन जेम बना देते हैं।